अमेरिका में जब लोग स्विमिंग पूल में जाते हैं और जब उन्हें वॉशरूम जाना होता है और आसपास वॉशरूम नहीं होता है, तब वो स्विमिंग पूल से बाहर निकल जाते हैं ताकि स्विमिंग पूल गंदा ना हो। और जापान में जब लोग स्विमिंग पूल में होते हैं और उन्हें वॉशरूम जाना होता है, तब वो वहां का वॉशरूम यूज कर लेते हैं। और इंडिया में जब लोग स्विमिंग पूल में होते हैं और जब उन्हें वॉशरूम जाना होता है, तब वो कोई देख तो नहीं रहा। चल बीच में ही कर देता हूँ किसी को।